वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ाहरा आबिदी आपकी मेज़बान एक दिलचस्प पोस्ट के साथ हाज़िर हूँ उनवान है वो मुझे पिछल पैरी समझे थे कराची वालों ने बड़ा किया हुआ था अपने शहरियों पर सब जालिम हो गए थे बारात आती थी बारह बजे साढ़े बारह बजे बढ़ते बढ़ते टाइम इतना हो गया था फिर खाना खुलता था अब ऐसे में खाने पे टूट पड़ते थे लोग तो कहा जाता था कि कराची के लोग भूखे अब बताइए ऑफिस जाने वाले लोग ना शरीक हों शादियों में तो बुराई और शरीक हों तो ये अजाब आधी रात से भी नहीं पौनी रात का ऐसे में एक शादी आई शुक्र खुदा का मुझे बारात में नहीं बुलाया गया बारात में लड़की वालों ने कम को बुलाया था लेकिन वलीमा आ गया अब वलीमा वलीमे में जाना लाजमी था क्योंकि साहिब तकरीब जो थीं उनसे इतना करीबी ताल्लुक़ था और इतना हक़ बनता था उनका कि वो मुझे बातें सुना दी मैंने कहा कि बातें सुनने से बेहतर है वलीमा अटेंड कर लिया जाए अच्छा मेरे शहर नहीं जाते थे जब से उन्होंने देखी थी ये नामाकुलियत आधी रात की पौनी रात की उन्होंने जाना छोड़ दिया था वैसे भी वो हार्ट पेशेंट थे अब जाना मुझी को था अक, और अकेले जाना था क्योंकि कोई दुकेला था ही नहीं सब माशाल्लाह परदेसी हो गए थे ये 20 साल पहले की बात है हम नए नए चयपाल सन सिटी शिफ्ट हुए थे बिल्कुल नए नए और 1100 घरों में हम 14 घर आबाद थे चौदवा घर मेरा था अब साहिब तकरीब ने कहलवा दिया कि खाना जल्दी खोल देंगे नौ साढ़े नौ बजे खोल देंगी चुनाच मैं गई चैपल सन सिटी से सखी हसन वलीमे की तकरीब थी और साढ़े ग्यारह बजे रात को दूल्हा दुल्हन टमक टुमक करते आ रहे थे बाकी मेहमान भी उन्हीं के साथ आए अब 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 आप बताइए कि जब साढ़े ग्यारह बजे दूल्हा दुल्हन आएंगे वलीमे के तकरीब में तो बाकी बाराती कब आएंगे वलीमे के चलो आ गए दूल्हा वाले आ गए दूल्हा दुल्हन आ गए स्टेज सज गया अब दुल्हन वालों को आना था अब दुल्हन वाले दूर से आ रहे थे बारह से कुछ ऊपर दुल्हन वाले आए बल्कि साढ़े बारह से भी कुछ ऊपर हो गया था फिर खाना खुला अब वापसी का वक्त आया जब मैं बस स्टॉप पे आई तो तरीक़ा है वहाँ का कि टैक्सियाँ खड़ी होती हैं सखी हसन के पूरे रोड पे खड़ी होती हैं लेकिन हालात कुछ ऐसे थे कि कम टैक्सियाँ थी और अजीब इतफ़ाक़ था कि मैंने जिस टैक्सी वाले से भी बात की उसने आने से इनकार कर दिया यूनिवर्सिटी रोड मेरी समझ में नहीं आया कि क्या वजह है कि नहीं आ रहे आना चाह रहे हैं तो फिर मैंने क्या किया ऐसे में शिराज कोच आ गई शिराज कोच सफूरा चौरंगी पर उतारती थी और फिर कैंट की तरफ चली जाती थी मुझे हर हाल में सफूरा ही पर उतरना था उसके बाद फिर देखती वहाँ पे टैक्सियाँ खड़ी होती थी दो चार सफूरा पे मैं आके उतरी एक बजे से कहीं ऊपर का टाइम हो गया था और दो टैक्सी वाले खड़े हुए थे कुल गुल हाउसेस की तरफ महलू कुछ ऐसा है कि जब आप यूनिवर्सिटी रोड की तरफ से आएंगे सफूरा चौरंगी तो सफूरा चौरंगी इससे बिल्कुल स्ट्रेट चली जाएगी शराज कोच कैंट में दाखिल हो जाएगी बाएं हाथ पे न्यू रिजविया सोसाइटी और फिर उससे आगे चयपा सन संस, सिटी एक स्टॉप आगे, लेकिन ये अच्छा खासा फासला तय करके आती हैं दोनों सोसाइटीज अब मैं उतरी बस से गई एक टैक्सी वाले के पास मैंने कहा कि बेटा मुझे चैपल सन सिटी जाना है कहने लगा अम्मा तुम अभी उधर ही से तो आ रही हो मेरे सामने बस से उतरी हो मैं तो नहीं जाऊँगा उसके बाद उसने मेरे पैरों की तरफ देखा मैंने सारी पहनी हुई थी जब उसने मेरे पैरों की तरफ़ देखा तो मैंने भी अपने पैरों की तरफ़ देखा मैंने कहा शायद कुछ पानी वानी पड़ा हो और उसने मना कर दिया अब मैं गई चारों चार दूसरे के पास दूसरे ने कह दिया कि अम्मा हम उधर नहीं जाते इस टाइम पर और फिर उसने उसने भी मेरे पैर देखे पैरों की तरफ पैर तो छुपे हुए थे साड़ी में अब मैं हैरान परेशान खड़ी हुई पौने दो का टाइम और मेरे अलावा कोई मुसाफिर नहीं कोई आदम न आदम साथ सड़क पर मैंने अल्लाह को पुकारना शुरू किया मदद के लिए पुकार तो दुआ सफ़र और दूसरी चीज़ें तो चलती रहती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने मदद तलब की अल्लाह ताला से तो गुल हाउसेस की तरफ से एक लड़का आया टैक्सी वाला अच्छा ये बता दूं कि सफूरा चौरंगी से हमारी जानब यानी चैपल सन सिटी की जानब जी थ्री चलती थी लेकिन चूँकि मुसाफिर बहुत कम होते थे तो वो रात को एक बजे बंद हो जाती थी मैंने कोशिश की थी कि मैं मुझे मालूम था हालात ट्रांसपोर्टेशन के हालात मालूम थे तो मैंने कोशिश की थी कि एक बजे वापसी हो जाए तो कम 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 टैक्सी ना मिले तो जी थ्री तो मिल जाए लेकिन वो टाइम गुज़र गया था अब वो टैक्सी वाला जो दूसरा बच्चा आया था तीसरा टैक्सी वाला गुल हाउसेस की तरफ से उस वो मुझे पहचानता था और वो अक्सर मुझे चैपल सन सिटी से शहर की जानब ले कर आता था जब मुझे काम काज होता था और वो अवेलेबल होता था तो वो टैक्सी खड़ी होती थी उसकी गेट पर चैपल सन सिटी के तो वो मुझे लाता ले जाता था उसने मुझे देखा और फिर एकदम कहने लगा कि आंटी आप इस वक्त यहाँ कहाँ मैंने कहा कि बेटा वो मैं वलीमे में जाना था लाजमी जाना था और अब मैं यहाँ आई हूँ तो ये इन दोनों में से कोई ले जा नहीं रहा है जी तेरी चल नहीं रही है तो उसने फ़ौर मुझे बिठाया और फिर रास्ते में कहने लगा कि आंटी आइंदा इतनी रात को बाहर नहीं निकलिएगा मैंने कहा बेटा निकली तो नौ साढ़े नौ के दरमियान थी अब इतनी रात हो गई शादी के उसमें खाना ही इतने देर में खुला बारात इतनी देर वलीमे के मेहमान साढ़े ग्यारह बजे आने शुरू हुए हैं हॉल में तो बताओ करें तो क्या करें ना जाएं तो बातें सुने तो कहने लगा कि नहीं आंटी जो कुछ भी हो आपको नहीं निकलना है उसकी वजह मैं आपको बता रहा हूँ मैंने कहा ये पता नहीं क्यों नहीं लाए और इन्होंने दोनों ने मेरे पैरों की तरफ भी देखा तो वो कहने लगा उसका नाम फरहान था लड़के का फरहान कहने लगा आंटी यहाँ पे एक सच्ची कहानी मशहूर हो गई है सच्ची इसलिए कह रहा हूँ कि ख़ुद मेरे साथ भी ये पेश आ चुका है कि एक औरत निकलती है जिसका कद आठ दस फिट लंबा होता है और बस वो नज़र आती है वो सजी संवरी होती है बस वो नज़र आती है और दूसरे क़दम पे वो ग़ायब हो जाती है मैंने उसे खुद देखा है यूनिवर्सिटी के गेट पर मुझे वो नज़र आई और दूसरे कदम पे वो यूनिवर्सिटी के, के सामने जो पहाड़ी है उस पर चली गई और कहने लगा मेरी घिग्गी बन गई मैं बता नहीं सकता हूँ कि मेरी क्या कैफियत हुई मैं इसलिए कह रहा हूँ ये जो नहीं लाए हैं नहीं ले गए हैं आपको आपके घर तो इसमें इनके इनका कसूर नहीं है ये डर हम सब डर गए हैं और ख़ाली मैंने नहीं देखा है बल्कि यहाँ के अतराफ़ के लोगों ने और भी लोगों ने देखा है कि रात को एक औरत निकलती है सजे संवरी काफ़ी बड़े कद की और वो इसी तरह वो किसी को तंग नहीं करती है लेकिन वो क़रीब से होकर गुज़र जाती है उसका करीब से होकर गुज़रना ही के दिल की कैफियत को जेर जबर कर देता है अब मुझे समझ में आया कि इन्होंने टैक्सी ड्राइवर्स ने मेरे पैरों की जानब क्यों देखा क्योंकि जो दूसरी मखलूक़ होती हैं उनके पैर नहीं होते उनके खुर होते हैं और इस वजह से वो डरे हुए थे और उन्होंने मुझे ले जाने से इनकार कर दिया और उस दिन के उस रात के बाद मैंने भी तहैया कर लिया कि मैं दिन में जाके जो कुछ भी अल्लाह ताला मुझे जे, मेरी जेब की गुंजाइश होगी मैं जाके लिफाफा दे आऊँगी न्योते का लेकिन मैं रात की तकारीब से मैं माजरत कर लूँगी क्योंकि मैं तन्हा होती हूँ और ये मेरी पोस्ट थी और अब तो लॉकडाउन चल रहा है तो शादियां चंद ही चंद अफराद में हो रही हैं लेकिन अल्लाह ताला इस बीमारी को जो उतरी है आसमान से ये दूर कर दे तब भी मैं कराची के शहरीों से गुजारिश करूंगी कि वो रात की शादियों में ये ालाना तर्ज़ अमल अख्तियार ना करें कि जो ग्यारह ग्यारह बजे रात को बारह बारह बजे रात को बारातें आने का और तकारीब का सिलसिला होता है होता था अल्लाह ताला आप सब पे अपना फ़जलो करम करे खुशियों की बरसात भेजे आपके आंगनों में अपने बच्चों की बहारें देखिए और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिए व आखिर दावाना अलहदुल्ल रबालमीन वसलात वसलाम खैरुमसलिन व आलह तयबीन ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज़